Good evening, everybody, and welcome to Creatrix YouTube channel, my dear friends. We are here in the third lecture of Learn Engineering. बल्कि लेक्चर से ज्यादा इसे कहना चाहिए इस सीरीज के थर्ड एपिसोड में हम हैं। तो आज हम किस बारे में बात करेंगे बच्चों? What causes the humming or the hissing sound in a transmission line? अक्सर यार आपने ट्रांसमिशन लाइन के आसपास से गुजरते हुए आवाज तो सुनी होगी, लाइन में से आवाज आती है। बहुत से लोगों ने यह भी बोला होगा यार कि हाई वोल्टेज लाइन के आसपास से मत गुजरना, कहीं ऐसा ना हो कि वो आपको खींच ले। भाई मैंने तो बचपन में बहुत सुना अपने पेरेंट्स से, अपने रिलेटिव्स से कि हाई वोल्टेज लाइन से दूर रहना चाहिए, वो खींच लेती है। तो आज इसी बारे में बात करेंगे, जो आवाज आती है या वो जो खींच लेती है, ऐसा कैसे होता है। बट इससे पहले शुरुआत करें, जो हमारे नए व्यूअर्स हैं उनके लिए लेट मी इंट्रोड्यूस माई सेल्फ। तो माय नेम इज अंकित गोयल। आई गॉट AIR1 twice in GATE in 2014 and 2018. I was awarded President of India Gold Medal in the year 2013 when I graduated from IIT Indore. Till date, I have trained more than 1 lakh students in the online and the offline classes, and presently I am working as a director at an academy for GATE department. अब यार मैं हमेशा ये कहता हूं कि अगर आप इस चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो एक बार इस चैनल को स्क्रॉल करके देखो, आपको समझ आएगा ये चैनल टेक्निकल एजुकेशन की फील्ड में रेवोल्यूशन क्रिएट कर रहा है। मैक्सिमम नंबर ऑफ वीडियोस हैं इस चैनल पे फॉर इलेक्ट्रिकल एंड ईसी स्टूडेंट्स। सारे सब्जेक्ट कंप्लीट सिलेबस कवर करके दिया गया है, एक एक कॉन्सेप्ट को टॉप एजुकेटर्स ने आपको एक्सप्लेन किया है। बट साथ ही साथ ये रेवोल्यूशन यूट्यूब तक रिस्ट्रिक्टेड नहीं है, इस रेवोल्यूशन में एक बहुत बड़ा हिस्सा प्ले करता है अनअकैडमी लर्निंग ऐप। तो अगर आप डाउनलोड कर सकते हो तो इमीडिएट बेटा डाउनलोड करो अनअकैडमी ऐप, और उसके बाद हमारा कोई भी फ्री इनिशिएटिव वहां पे भी एक्सेस कर सकते हो, लाइक फ्री क्लासेस, फ्री टेस्ट सीरीज। बस उसे अनलॉक करने की देरी है यूजिंग द कोड अंकित ESE। तो आइए बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो आज देखेंगे ट्रांसमिशन लाइन में ये हमिंग या हिसिंग साउंड क्यों आती है। ठीक है, ऐसा नहीं होता ट्रांसमिशन लाइन इज जस्ट अ मीम। ऐसा नहीं होता कि ट्रांसमिशन लाइन को रास्ता खुदाएंगे 2-2 टावर, है ना, ऐसा नहीं होगा। तो बेटा ये साउंड किस वजह से आती है? साउंड के पीछे जो फिनोमिना होता है वो आपने मेरे से पावर सिस्टम में जरूर पढ़ा होगा, दैट इज कॉल्ड एज कोरोना। कोरोना वायरस वाला नहीं, जो बच्चे नहीं जानते, कोरोना एक पावर सिस्टम का भी फिनोमिना है और वायरस जितना डेंजरस नहीं है, ठीक है, उतना डेंजरस नहीं है, तो घबराने वाली कोई बात नहीं है। तो बेटा क्या होता है, देखो ट्रांसमिशन लाइन में एक वोल्टेज होती है, ऑब्वियसली होती है सर। उस वोल्टेज के साथ साथ ट्रांसमिशन लाइन पे, पूरी लाइन पे कुछ ना कुछ चार्ज स्टोर्ड रहता है। ट्रांसमिशन लाइन एक्चुअली एक लाइन चार्ज का काम करती है, जिसके हर पॉइंट पे छोटा छोटा चार्ज स्टोर हो जाता है। इस चार्ज की बदौलत ट्रांसमिशन लाइन के चारों तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप होती है, और ये इलेक्ट्रिक फील्ड वोल्टेज के प्रोपोर्शनल होती है। ये बात जान लेंगे, जितना हाई वोल्टेज लाइन होगा उतनी ही स्ट्रांग होगी उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड। अब समझे क्यों बोलते हैं हाई वोल्टेज लाइन के पास से नहीं जाना चाहिए? क्योंकि उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड बहुत स्ट्रांग होती है, और वो इलेक्ट्रिक फील्ड अगर हमारी बॉडी में चार्ज इंड्यूस करा के हमें अट्रैक्ट कर ली, देन वी कैन गेट अ शॉक, वी माइट इवन डाई। क्योंकि देखो आपने ये तो पढ़ा होगा यार बचपन में, चार्जिंग बाय इंडक्शन। जब एक चार्ज बॉडी दूसरी न्यूट्रल बॉडी के पास में लाते हैं तो उसमें अपोजिट नेचर का चार्ज इंड्यूस हो जाता है। अब सेम चीज है ट्रांसमिशन लाइन में, अगर पॉजिटिव चार्ज है, मेरी बॉडी करीब आएगी तो मुझ में नेगेटिव चार्ज इंड्यूस होगा, देयर विल बी अ म्यूचुअल अट्रैक्शन। दैट इज व्हाई इट्स वेरी डेंजरस टू पास नियर द हाई वोल्टेज लाइन। बट दैट इज नॉट द सब्जेक्ट ऑफ डिस्कशन। डिस्कशन इस बात पे है कि चलो सर मान लिया हाई इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, अब क्या? बेटा ये जो हाई इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, मैंने पहले एक एनिमेटेड वीडियो के थ्रू भी आपको दिखाया था, ये डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन करवा सकती है। तो डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन में क्या होता है, एक एटम टूट जाता है पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज में, या ये कह दो एटम से इलेक्ट्रॉन्स बाहर आ जाते हैं बाय मींस ऑफ हाई इलेक्ट्रिक फील्ड। कैसे? एटम में देखो पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज है, इलेक्ट्रिक फील्ड अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगाती है। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड राइट में है तो पॉजिटिव चार्ज पे फोर्स लगेगा पैरेलल, नेगेटिव पे लगेगा अपोजिट। जब दोनों को अपोजिट डायरेक्शन में खींचेगी, दिस डाइपोल कैन ब्रेक, और डाइपोल ब्रेक हुआ तो चार्जेस हो जाएंगे आजाद। तो ट्रांसमिशन लाइन के चारों तरफ जो एयर है दैट इज अ इंसुलेटिंग मटेरियल, लेकिन अगर उसे इलेक्ट्रिक फील्ड ने ब्रेक करके चार्जेस जनरेट कर दिए, आयंस जनरेट कर दिए, देन इट बिकम्स अ कंडक्टिंग मीडियम। और जैसे ही ये एयर कंडक्टिंग हो जाएगा तो करंट ना सिर्फ लाइन में फ्लो करेगा,
साथ साथ एयर से भी फ्लो करना स्टार्ट कर देगा। और जब करंट एयर से फ्लो करने लगेगा तो उसमें जो एनर्जी का लॉस आएगा दैट इज अपीयरिंग इन द फॉर्म ऑफ लाइट एंड साउंड। तो ट्रांसमिशन लाइन में जब बेटा कोरोना का फिनोमेना आता है, कोरोना का मतलब कुछ भी नहीं है, एयर जो उसके चारों तरफ है उसके ब्रेकडाउन को हम कोरोना बोल रहे हैं। तो ये कोरोना का फिनोमेना वहां पे लाइट और साउंड की फॉर्म में नजर आता है। ठीक है, तो एयर की डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ होती है बेटा 30 किलोवोल्ट पर सेंटीमीटर। दिस इज द मैक्सिमम इलेक्ट्रिक फील्ड जो कि एयर टॉलरेट कर सकती है। तो जब लाइन की इलेक्ट्रिक फील्ड इस इलेक्ट्रिक फील्ड के ऊपर जाती है तब एयर का ब्रेकडाउन होता है। फिर तो सर ऐसा कैसे होता है कि कभी आवाज सुनाई देती है कभी आवाज नहीं सुनाई देती? क्योंकि बेटा क्या होता है, जब वेदर खराब होता है यानी बारिश है, बर्फ गिर रही है, आंधी तूफान है, तो एयर के अंदर आयंस पहले से प्रेजेंट होते हैं जिस कारण से एयर का ब्रेकडाउन स्ट्रेंथ कम हो जाता है। वरना ऐसे सोच लो बरसातों में एयर के अंदर मॉइस्चर प्रेजेंट होता है, मॉइस्चर या वाटर मॉलिक्यूल्स कंडक्टिंग होते हैं, तो एयर बहुत इजीली ब्रेकडाउन हो जाती है। बहुत इजीली ब्रेकडाउन होने से क्या होता है, इवन कम वोल्टेज पे आपकी एयर ब्रेकडाउन हो सकती है। अगर वोल्टेज कम पे एयर ब्रेकडाउन हो गई देन यू विल बी एबल टू ऑब्जर्व कोरोना, जो कि आप नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में शायद नहीं देख पाते। नॉर्मली मान लो आपकी वोल्टेज कितनी भी हाई थी बट वो इसकी डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ से कम थी तो कोरोना नहीं होगा। लेकिन अब वोल्टेज बढ़े ना बढ़े, डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ आप नीचे ले आए तो वोल्टेज अगर उससे ज्यादा है देन इट विल लीड टू डाइलेक्ट्रिक ब्रेकडाउन। इस फिनोमिना को कोरोना कहा जाता है, कोरोना इफेक्ट या इलेक्ट्रिक कोरोना डिस्चार्ज। और यहां पे हिसिंग साउंड पैदा होती है और साथ ही साथ वॉयलेट कलर का ग्लो भी आ सकता है। ठीक है, तो यहां पे हमने यही बोला है बेटा जब मौसम तूफानी होता है ना, आज कुछ तूफानी करते हैं वाला मौसम अगर होता है तो वहां पे एयर के अंदर वाटर मॉलिक्यूल, मॉइस्चर या आयंस पहले से प्रेजेंट हो सकते हैं जिस कारण से एयर बहुत इजीली ब्रेकडाउन हो जाती है। और अक्सर आप देखना बरसातों में जब आप एक हाई वोल्टेज लाइन के पास से गुजरोगे तो आपको क्लियर साउंड सुनाई देगा फ्रॉम द ट्रांसमिशन लाइन। देखो कैसा आएगा, मैं उम्मीद करता हूं आपको ये आवाज आ रही होगी। ये आवाज आ रही है ना सबको, हिसिंग साउंड जो आ रही है, घिस, इस तरह की साउंड, ऐसी साउंड ट्रांसमिशन लाइन के अंदर आती है। ठीक है, तो इस टाइप की साउंड आपको सुनने मिलती है ड्यू टू कोरोना फिनोमिना। तो अब समझ में आया ये ट्रांसमिशन लाइन से देखो चारों तरफ जब बादल हो रहे हैं तब ऐसी आवाज क्यों आ रही है, ज्यादातर खराब मौसम में ही देखा जाता है। ठीक है, तो अगर बेटा मजा आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करना, इस इनिशिएटिव को वायरल करना है बच्चों, जगह जगह आग लगा देनी है, फैला देना है इस इनिशिएटिव को, तभी इस तरह के वीडियोस आपको फायदा भी पहुंचाएंगे और वायरल होंगे तो मैं भी आपके लिए ज्यादा से ज्यादा कंटेंट प्रोड्यूस करूंगा। ठीक है, आई होप यू गाइज लाइक्ड इट। लीव योर फीडबैक इन द कमेंट सेक्शन और मुझे बताना जरूर और किन चीजों पे मुझे आपके लिए बात करनी चाहिए। ठीक है, और बच्चों देखो अगर मेरी अनअकैडमी की फ्री क्लासेस देखनी है तो वो यहां पे अवेलेबल हैं। कौन सी क्लासेस आगे लगेंगी वो मैं अपकमिंग में डालता रहता हूं, जो कि आप लाइव देख सकते हो, और जो पहले लग चुकी हैं वो आप अलग अलग फोल्डर में रिकॉर्डेड देख सकते हो। और आपके लिए मैं अनअकैडमी प्लस प्लेटफॉर्म पे मशीन्स का कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स ला रहा हूं विच इज मोर देन 160 आवर्स इन ड्यूरेशन, जहां डेली असाइनमेंट दूंगा, हर संडे टेस्ट लूंगा, सारे डाउट भी आंसर करूंगा। तो अगर मुझसे मशीन लाइव पढ़ना है तो इमीडिएटली अनअकैडमी ज्वाइन करें। अदर देन दैट बेटा बहुत ही जल्द प्राइसेस बढ़ने वाले हैं सब्सक्रिप्शन के, और साथ ही साथ हम अनअकैडमी पे डिजिटल नोट्स का कॉन्सेप्ट ला रहे हैं विच आर एक्चुअली अ डिजिटल स्टडी मटेरियल। हर सब्जेक्ट का डिटेल्ड स्टडी मटेरियल रहेगा, तो ये भी अनअकैडमी में ऐड होने वाला है। तो बेटा इससे पहले प्राइसेस बढ़ें, जल्दी से ज्वाइन करो, डबल धमाका है, कोर्स भी आ रहा है, नोट्स भी आ रहे हैं, तो प्राइस बढ़ने से पहले ज्वाइन कर लो, वरना बाद में सेम सब्सक्रिप्शन के लिए आपको ज्यादा पे करना पड़ेगा। ओके, और ये बेटा मेरी अनअकैडमी प्रोफाइल है, इसको आप लोग फॉलो करें, मैसेज करें। सो थैंक यू एवरीवन, आई होप यू लाइक द वीडियो। और बेटा जाते जाते वो लाल वाला सब्सक्राइब बटन दबाना ना भूलें और कमेंट जरूर करें कि आपको लेक्चर कैसा लगा। सी यू ऑल, लेट्स क्रैक इट।